નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલમાં આ વિડીયોમાં આપણે આવતીકાલે તારીખ આઠ ચાર બે હજાર ચોવીસના રોજ જે હિન્દી વિષયનું પેપર લેવાનું છે તેના મોસ્ટ આઈમપી પ્રશ્નપત્રનો અભ્યાસ કરીશું કુલ ચાલીસ ગુણનું પ્રશ્નપત્ર રહેશે અને આ હિન્દી વિષયની ખૂબ જ સારી તૈયારી થઈ શકે એ માટે આપણે હિન્દી વિષયનું અસાઇનમેન્ટ પણ તૈયાર કર્યું છે તો આ અસાઇમેન્ટ બ્લૂ પ્રિન્ટ प्रमाण बनाव्यू तो दरेक विद्यार्थी मे खूबज उपयोगी तो दरेक विद्यार्थी अवश्य आ पी डी एफ ले तो चलो अपने शुरू करिए धोरण चार हिंदी विषय द्वितीय सत्रांत परीक्षा मोस्ट हेम्पी प्रश्नपत्र सोल्यूशन साथ प्रश्न एक प्रश्न के उत्तर लिखिए जमना गुण पांच नंबर एक एक हाथ में कितनी उंगली होती है पांच नंबर पिताजी की बहन को क्या कहते हैं बुआ नंबर टमेटो शब्द का हिंदी शब्द लिखिए टमाटर नंबर चार जहाज कहाँ चलता है पानी में नंबर पांच पांच बकरी के पैर कितने हो गए बीस તો ધોરણ ત્રણથી આઠની દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર ચોવીસ માટે ખાસ ઉપયોગી મોસ્ટ એમ્પી બ્લુ પ્રિન્ટ મુજબ બધા જ વિષયના રેડી ટુ પ્રિન્ટ પ્રશ્નપત્રના સોલ્યુશન સાથેની પીડીએફની કિંમત વીસ રૂપિયા ગયા વર્ષના પ્રશ્નપત્રના સોલ્યુશન સાથેની પીડીએફની કિંમત વીસ રૂપિયા વોટ્સઅપ પર પીડીએફ મેળવવા માટે સંપર્ક કરો સિત્તેર છેતાલીસ બાવીસ બાવીસ ચોપન બધા જ વિષયના અસાઇનમેન્ટ રેડી ટુ પ્રિન્ટ સોલ્યુશન સાથેની પીડીએફની કિંમત પાંત્રીસ રૂપિયા પ્રશ્ન બે कोष्टक में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों पूर्ति की पूर्ति कीजिए जमुना गुण पाँच नंबर एक खाल जगह लड़की हूँ मैं नंबर बे मेरे पिता किसान है नंबर त्रन खाल जगह माता घर काम करती है मेरी नंबर चार खाली जगह खेलना अच्छा लगता है मुझे नंबर पाँच हाथी खाल जगह चलता है धम धम प्रश्न त्रोण विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए जमुना गुण पाँच नंबर ए चूहे को रास्ते में कपड़े का एक खाली जगह मिला टुकड़ा नंबर बे चूहे ने खाली जगह की एक दुकान देखी दर्जी नंबर त्र चूहे को टोपी पर खाली जगह कढ़ाने का इच्छा हुआ कसीदा नंबर चार खाल जगह ने चूहे की ओर देखा कसीदाकार नंबर पाँच उसने चूहे को खाल में जाने से रोका कचहरी प्रश्न चार निम्नलिखित शब्दों का उपयोग करके वाक्य लिखिए जमुना गुण पांच नंबर एक केला केले का रंग पीला होता है बे, दर्जी दर्जी सिलाई काम करते हैं ऋतु भारत की चार ऋतु है रविवार रविवार को छुट्टी होती है चूहा चूहा रात को परेशान करता है प्रश्न पाँच नीचे दिए गए चित्र का पांच छह वाक्यों में लिखे जमुना गुण चार यह विद्यालय है विद्यालय में चौदह कमरे हैं। विद्यालय के सामने एक रास्ता है रास्ते के दोनों तरफ बगीचा है बगीचे में दो पेड़ हैं। रास्ते की एक और फिसल पट्टी है दूसरी ओर झूला है झूले के बच्चे झूल रहे हैं। दो लड़के फुटबॉल खेल रहे हैं। एक लड़का पढ़ रहा है यह सुंदर विद्यालय है प्रश्न छ और रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए किन्हीं तीन जिम्ना गुण त्रोन नंबर एक शेर जंगल में रहता है तो शेरनी जंगल में रहती है नंबर बे हिरनी दौड़ रही है हिरन दौड़ रहा है नंबर तरन दादाजी कहानी सुनाते हैं दादी जी कहानी सुनाते हैं नंबर चार चाचा आ रहे हैं चाची आ रही है नंबर पाँच मोरनी जंगल में नाच रही है मोर, जंगल में नाच रहा है प्रश्न छ रेखांकित शब्द का वचन परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखे गुण त्रंबर एक तितली है वे तितली नंबर चार नंबर त्रन किताब मेज पर है किताबे मेज पर है प्रश्न सात ए निम्नलिखित विरोधी शब्द का वाक्य में प्रयोग करते हैं किन्ही त्रीन जमुना गुण त्रन नंबर एक बुराई तो अच्छाई अच्छाई समाज में सभी के दिलों को छू जाती है नंबर बे भलाई तो बुराई हमें किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए नंबर त्रन स्वच्छ तो अस्वस्थ अस्वस्थ होने के कारण वह परीक्षा नहीं दे सका नंबर चार खुशी ना खुशी बालक घोषित परीक्षा परिणाम से ना खुश था नंबर पाँच बहुत थोड़ा वह थोड़ा थोड़ा करके बेहतर हो रहा है प्रश्न सात ब निम्नलिखित शब्द अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए किन्हीं दो जमन गुण बे नंबर एक जंगल वन जंगल में अंधेरा था नंबर बे बाग तो बगीचे बगीचे में फूल खिले हैं नंबर त्र विश्व तो जगत विज्ञान के विकास से जगत में कई सुधार हुए हैं प्रश्न आठ निम्नलिखित विहानों को कहानी में घटना क्रम में लिखे तो पहलू वाक्य एक बहुत घना जंगल था हिरने जंगल में टहल रही थी शिकारी ने हिरनी पर गोली चलाई शिकारी हिरनी को अस्पताल ले गया और शिकारी हिन्नी को जंगल में છોડ આયા તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું ધોરણ 4 ના બીજા વિષયના દ્વિતીય સત્રંત પરીક્ષાના મોસ્ટ આમ્પિ પ્રશ્નપત્રના સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે